और दोस्तों मैं जहाज़ से होकर इधर वाले डेरे की तरफ आ गया हूँ। ये देखें, ये पानी वाला नलका और ये वाली भैंसें हैं, चारा खा रही हैं। ये देखें, ये इनके लिए नमक रखा हुआ है और ये हमारी तरफ आ रही है हमें मारने के लिए कि हमारी वीडियो बनाकर तुम नेट पे डालोगे, तुम्हें शर्म नहीं आती। वो कह रही है कि ना बनाओ। ये देखो सिर हिला रही है, वो सिर हिला रही है और मारती भी है कि ना वीडियो बनाओ, लेकिन मजबूरी वीडियो बना नहीं पा रही है। दोस्तों ये देख सकते हैं आप, ये बैलों के और मज्जों के बच्चे हैं। ये इधर बड़े बड़े सींगों वाले और बड़े बड़े ही खतरनाक बैल हैं और इनसे दूर होकर जाना पड़ेगा। और इधर छोटे छोटे से छिलारू है, ये देखें चारा खा रहे हैं। ये सारी सेल्फी के लिए तैयार हो गई हैं कि हमारी मूवी बन रही है। जैसे शादी में बैठे हुए तो जब मूवी वाला आता है तो सारे सीधे हो जाते हैं, खाना पीना छोड़ देते हैं। इन्होंने भी खाना पीना छोड़ दिया, लेकिन वो वाली बहुत ज़्यादा बेशर्म है, वो अभी भी खा रही है। और इधर ही साथ में एक छोटा सा बैल का भी बच्चा है, ये देख लें, ये भी सेल्फी के लिए सीधा हो रहा है। और साथ में ये एक बिल्ली भी हुई है, ये भी सो रही है। ये भी सो रही है। और इधर एक डॉगी है और एक डॉगी इधर है। ये है विलेज लाइफ, ये काम हो रहा है। ये जानवर का गोबर है, ये देख सकते हैं आप। ये बैल हैं बड़े बड़े जो कि हल जलाने के लिए काम आते हैं। और दोस्तों आपने ये देखें सारा सीन देख लिया है, कमेंट करके जरूर बताना कि ये सीन आपको कैसा लगा और वीडियो कैसी लग रही है। ये आपको पहले ही बता दिया, ये बकरी है, ये बैल है बड़े, और भी आपको दिखाता हूँ। और अब आपको बैक कैमरे से ये दिखाता हूँ चारा जो जानवर का काटती है मशीन, बैक कैमरे से दिखाता। और दोस्तों ये मशीन है, इससे जानवरों का चारा बनाया जाता है, जानवरों का चारा काटा जाता है। और किसी दिन इसकी भी पूरी वीडियो आई जाएगी जहाँ पे बैल को लगाया जाता है और इस तरह से गोल गोल चक्कर निकालता है। बाद में जहाँ से इधर इस तरह से चारा लगाया जाता है, चारा लगाने के बाद जहाँ से पट्ठे काट कर नीचे आ जाते हैं और बाद में सब जानवरों को तकसीम किए जाते हैं। और इधर बेल पड़े हुए हैं, ये देखें, ये अब इनको हम खाएंगे। अब हम बेलों को खाएंगे। ये देखो बेल पड़े हुए हैं नीचे, छोटे छोटे से हैं, प्योर। ये देखें, ये फिर हमें मारने की कोशिश कर रही है कि हमारी वीडियो ना बना। वो देखो डर लगने लगा है। और अब क्या दिखाऊं, ये तो आपको पता ही होगा कि क्या है। गन्ने का खेत है, गन्ने का। और उधर ही पीछे मेरे वो जो है ना, वो बेलने का सामान है जिससे गुड़ और गन्ने के से रस निकाला जाता है। और आज की वीडियो हम यहाँ पे ख़त्म कर देते हैं। बस इतना ही था। वीडियो को पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना। और लेकिन एक सीन रह गया बैक कैमरे से,
शाम का वक्त है, शाम का बैक कैमरे से उधर सूरज का नज़ारा दिखाता हूँ आपको। सूरज का बैक कैमरे से नज़ारा दिखाता हूँ। मुझे सीन चेक करें, सूरज ग्रूब हो रहा है, बिल्कुल ग्रूब होने के पास है और जानवर भी अपने घरों को तलाश कर रहे हैं और अपने घरों की तरफ जा रहे हैं। ये देखें, अब ये कुछ वहाँ पे जाकर बैठेंगे, वहाँ से उठेंगे, वहाँ पे जाकर बैठेंगे। जो देखिए आपको ये सामने भी बैठे दिखिए, जिस तरह से बैठेंगे।